आर्येश आशु क्रिएशन। तो अभी LDR केक पर हमने 10K का रजिस्टर लगा दिया है और इस पेड़ को हम एनालॉग 0 पर लगाएंगे। तभी हमने एनालॉग 0 पर इसे अच्छे से लगा दिया है और इसमें से एक जंपर वायर लगा के हम इसको ग्राउंड में लगा देंगे। अभी हमने जंपर वायर लगा दिया है और इसको अभी हम ग्राउंड में लगाएंगे। और एक और जंपर वायर लेंगे और LDR के दूसरे पैर में से लगाएंगे और इस जंपर वायर को हम 5V में जोड़ देंगे, आर्डुइनो के 5 वोल्ट में जोड़ देंगे यहाँ पे। तो अभी हमने इसे जोड़ दिया है और अब हम इसमें लगाएंगे LED। तो हमने 2 LEDs ली हैं, एक रेड और एक ग्रीन। इसे पिन नंबर 13 और पिन नंबर 12 में हम अच्छे से लगा देंगे। तो हम पहले LED लगा लेते हैं यहाँ पिन नंबर 13 और 12 पे। इसे हम अच्छे से लगा लेंगे। ये अभी ढीला है, इसे थोड़ा टाइट करके लगा देते हैं ताकि ये ठीक से काम करे। तो अभी हमने दोनों LED को अच्छे से लगा दिया है यहाँ पे और इन दोनों LED के छोटे पैर यानी कैथोड में हम एक और जंपर वायर लगाएंगे और इसमें ग्राउंड देंगे। तो इस जंपर वायर को मैंने यहाँ पे अच्छे से लगा दिया है और इस जंपर वायर को हम आर्डुइनो के ग्राउंड में लगा देंगे। आप भी इसे देकर अच्छे से वायरिंग कर लीजिए। मैं सर्किट डायग्राम और कोड डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैंने यहाँ पे वायरिंग कर ली है। अब हम इसमें कोड अपलोड कर लेंगे। आप लोगों को पूरा कोड और सर्किट डायग्राम डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से ले सकते हो।